सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। This video is brought to you by United Autos and Throttle the Bikers Cafe. Check description for more information. Assalamualaikum beautiful friends, my name is Arslan Ahmed and you are watching PK Bikes. तो फ्रेंड्स आज हम जिस बाइक का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है Zongshan का 250cc बाइक है। ये बाइक जो है रेप्लिका है Yamaha R1 का। आज हम इस बाइक का रिव्यू करेंगे और लास्ट में बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में और आपको देंगे इसका ऑल ओवर पाकिस्तान इंस्टॉलमेंट प्लान। तो फिलहाल आपका कीमती टाइम जाए के बगैर हम चलते हैं अपने इस रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड्स ये है आपकी Yamaha R1 की फर्स्ट लुक। ये एक रेप्लिका बाइक है जो कि Zongshan ने तैयार किया है। इसकी हेडलाइट में आप देख सकते हैं आपको प्रोजेक्शन हेडलैम्प तो मिल रहे हैं लेकिन इसमें किसी भी किस्म की HID या LEDs नहीं यूज़ की गई। इसकी हेडलाइट में आपको हेलोजन बल्ब मिल रहे होते हैं और लाइट्स के साथ ऊपर अगर देखें छोटी सी लाइटें आप देख सकते हैं वहाँ पर आपको DRL लाइट्स के ऑप्शन भी यहाँ पर आपको मिल रही होती हैं। तो उसके अलावा फ्रेंड्स हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आप देख सकते हैं आपको हार्ड प्लास्टिक का मड गार्ड मिल जाता है और इसके फ्रंट टायर की ग्रिप वगैरह भी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट टायर की। आपको बताता चलूँ इसका जो फ्रंट टायर है ये 110/17 इंचेस के आपको यहाँ पर अलॉय रिम मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर मिल रहे होते हैं। इसके अलावा इसमें जो आपको डिस्क ब्रेक मिल रही होती है ये आप देख सकते हैं ये ड्यूल पिस्टन डिस्क ब्रेक यहाँ पर आपको मिल जाती है और इस डिस्क ब्रेक का जो साइज़ है ये 240 mm यहाँ पर आपको इस डिस्क ब्रेक का साइज़ मिल जाता है। बैक टायर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको बताता चलूँ बैक टायर आपको 130/17 इंचेस के यहाँ पर आपको अलॉय रिम मिल जाते हैं और यहाँ पर जो डिस्क ब्रेक आपको मिल रही होती है ये एक सिंगल पिस्टन कैलिबर सिस्टम के साथ आपको ये डिस्क ब्रेक मिल जाती है और फ्रंट एंड बैक दोनों जगह पर आपको ट्यूबलेस टायर्स मिल रहे होते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इसके मीटर की। आपको बताता चलूँ इसके मीटर में आपको एनालॉग एंड डिजिटल की ऑप्शन मिल जाती है। लेफ्ट साइड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको ऑडोमीटर, स्पीडोमीटर और ट्रिप मीटर की ऑप्शन मिल रही होती है और अगर मैं आपको इसका बटन प्रेस करके दिखाऊँ, ये देखिए अभी ऑडोमीटर है और मैं इसका बटन प्रेस करूँगा तो ये आपका ट्रिप मीटर बन जाएगा। इसके साथ साथ आपको ऊपर डिजिटल में स्पीडोमीटर की ऑप्शन मिल रही होती है और साथ ही एनालॉग की ऑप्शन है यानी कि जो कि आपका टैकोमीटर है। और लेफ्ट साइड की बिल्कुल बात करें तो वहाँ पर भी आपको डिजिटल ऑप्शन ही मिल रही है। ये मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको ये देख सकते हैं आपको फ्यूल गेज की ऑप्शन मिल जाती है, क्लॉक, गियर्स एंड बैटरी की ऑप्शन भी आपको मिल रही होती है कि बैटरी कितनी चार्ज है कितनी लो है। यहाँ पर आपको ये चीज़ भी आपको पता लग रही होगी। उसके अलावा फ्रेंड्स ये चीज़ भी आपको बता दूं कि इसकी आप की सिस्टम देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ये चीज़ क्लियर कर दूं कि इसकी की से ही आप इसका इग्निशन करंट वगैरह ऑन ऑफ करने का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है और इसी की से आप अपना हैंडल लॉक भी कर सकते हैं और जब हम इसको ऑन करते हैं तो इसका कुछ इंप्रेशन हमें इस तरह से नज़र आ रहा होता है मीटर का, आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर इसके राइट ग्रिप की बात की जाए तो यहाँ पर आपको किल स्विच की ऑप्शन मिल जाती है, लाइट, DRL लाइट एंड हेडलाइट ऑन ऑफ की ऑप्शन और नीचे अगर देखें तो आपको सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन मिल रही होती है। लेफ्ट ग्रिप की बात करें तो यहाँ पर आपको डिपर की ऑप्शन, हाई एंड लो बीम की ऑप्शन और चोक सिस्टम और यहाँ पर आपको ऑटो इंडिकेटर की ऑप्शन मिल रही होती है और नीचे आप देखें तो आपको हॉर्न का ऑप्शन मिल जाता है। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इसके टैंक की। आपको बताता चलूँ इसके टैंक में आप 16 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं और इसकी जो एवरेज है ऑन लॉन्ग रूट अगर आप देखें तो ये 30 to 35 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा अगर आप इसको शॉर्ट रूट में यूज़ करते हैं तो ये बाइक आपको 20 to 25 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। इसके साथ साथ आपको ये चीज़ भी बताता चलूँ कि इसकी राइडर सीट को आप ओपन कर सकते हैं और इसी के नीचे आपकी जो बैटरी की एडजस्टमेंट होती है ये मैं आपको ओपन करके भी चेक करवाऊँगा। ये देखिए ऐसे आपने इसको ओपन करना है और अभी जो इसमें बैटरी यूज़ की जा रही है वो यूज्ड बैटरी है। आपको जो बैटरी दी जाएगी वो बिल्कुल ब्रांड न्यू बैटरी इसमें लगा कर दी जाएगी। तो फ्रेंड्स ये चीज़ भी यहाँ पर आपको क्लियर कर दूँ कि इस बाइक का जो फ्यूल कंजम्पशन सिस्टम है ये एक कार्बोरेटर बेस है और यहाँ पर आपको ये भी बताता चलूँ कि इस बाइक में अगर EFI सिस्टम होता तो इसकी एवरेज कदरें बेहतर होनी थी।
तो अभी आप इसकी टेल लाइट भी देख सकते हैं जो कि काफ़ी लॉन्ग टाइप लगाई गई है और ये एक एलईडीज़ पर मुश्तमिल है। इसके अलावा आप इसके इंडिकेटर्स से के जो रेयर इंडिकेटर्स हैं उसकी ब्राइटनेस वगैरह भी देख सकते हैं। ये एक येलो एलईडीज़ में यूज़ की गई हैं। यहाँ पर आप अपना नंबर वगैरह लगा सकते हैं और आप इसके बैक टायर की ग्रिप वगैरह भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं मेन इसके इंजन की। आपको बताता चलूँ इसके इंजन में आपको 250 सीसी 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर OHV यानी कि ओवरहेड वॉल्व इंजन आपको यहाँ पर मिल रहा होता है। और ये जो इंजन है ये एक ऑयल कूल्ड इंजन है और इसमें आपको जो गियर सिस्टम मिल रहा होता है वो आपको 5 गियर्स मिल जाते हैं। इनके पहला गियर आगे लगता है और बाकी के 4 गियर जो बैक साइड पर लगे होते हैं, जिससे आप आसान लफ्ज़ों में रिटर्न शिफ्ट कह रहे होते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है ये एक CDI इग्निशन सिस्टम है। और साथ ही साथ आपको ये चीज़ भी क्लियर कर दूं कि इस बाइक की जो डिस्प्लेसमेंट है ये 223.4 क्यूबिक सेंटीमीटर आपको इसकी डिस्प्लेसमेंट मिल जाती है। और साथ ही साथ आप इसकी चेन एंड गरारी की क्वालिटी वगैरह भी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब सैर करेंगे बाइक की थोड़ी सी नीचे से और आपको चेक कराएंगे कि इस बाइक की क्वालिटी कैसी है। और साथ ही साथ हम बात करेंगे इसकी हॉर्स पावर, टॉर्क एंड टॉप स्पीड के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ये चीज़ बताता चलूँ कि इस बाइक में जो हमें हॉर्स पावर मिल जाती है वो है 17.5 bhp हमें हॉर्स पावर मिल जाती है, जो कि 8500 RPM पर हमें मिल रही होती है। और साथ साथ बताता चलूँ कि इस बाइक में जो टॉर्क मिल रही होती है वो है 16.8 न्यूटन मीटर हमें यहाँ पर इसकी टॉर्क मिल जाती है, जो कि 6000 RPM पर हमें मिल रही होती है। और इस बाइक में जो है टॉप स्पीड आपको बताता चलूँ ये बाइक 150 किलोमीटर पर और चलने की सलाहियत रखता है। साथ साथ आपकी ये चीज़ भी क्लियर कर दूँ कि इस बाइक में जो कंप्रेशन रेशो हमें मिल रही होती है वो है 9.6:1 हमें इस बाइक की कंप्रेशन रेशो मिल जाती है। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात कर लूँ तो 150 mm इस बाइक के में ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। फ्रंट सस्पेंशन बताता चलूँ यहाँ पर हमें जो फ्रंट सस्पेंशन मिल रहे होते हैं वो है कॉमन शॉक एब्जॉर्बर। और जो बैक में हमें सस्पेंशन मिल रहा होता है वो है सिंगल मोनो शॉक एब्जॉर्बर यहाँ पर हमें मिल जाता है। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इसके वेट की। आपको बताता चलूँ इस बाइक में जो हमें नेट वेट मिल जाता है वो है 139 kg। साथ ही साथ अभी हम इस बाइक को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे इसके साउंड को। आपने मुझे नीचे कमेंट्स करके बताना है कि आपको इस बाइक का साउंड कैसा लगा। तो फ्रेंड्स आपका कीमती टाइम ज़ाया के बगैर हम स्टार्ट कर लेते हैं इस बाइक को। तो फ्रेंड्स आपने ये रिव्यू देखा, मैं उम्मीद करता हूँ रिव्यू तो आपको बहुत पसंद आया होगा। यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस के बारे में। आपको बताता चलूं फ्रेंड्स इस बाइक की जो प्राइस डिमांड की जा रही है वो है 3,30,000 रुपए। इसके अलावा ऑल ओवर पाकिस्तान से अगर आप इस बाइक को इंस्टॉलमेंट पर लेना चाहते हैं तो ये ऑफर भी आपके लिए है। इस बाइक में आपको 3 किस्म के इंस्टॉलमेंट प्लान्स मिल जाते हैं जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। सबसे पहला जो प्लान है वो आपको मिल जाता है, आपने 1.5 लाख रुपए एडवांस देना होता है इसमें और 40,000 की 6 इंस्टॉलमेंट आपने इसमें पे करनी होती है, जो कि आपकी अगर इंस्टॉलमेंट की बात करूं यहाँ पर तो सिर्फ और सिर्फ इंस्टॉलमेंट की जो पेमेंट आपकी मिलती है वो 2,40,000 रुपये बन जाती है। और 1.5 लाख मिलाकर ये बाइक आपको 6 महीने की इंस्टॉलमेंट पर 3,90,000 रुपए का पड़ने वाला है। उसके साथ आपको मिल जाता है नंबर 2 पर जो इंस्टॉलमेंट प्लान मिल रहा होता है वो है 22,000 रुपए आपको मंथली पे करने हैं, जो कि आपको 12 महीने तक पे करने हैं। जो थर्ड प्लान इसमें आ रहा है वो है 16,000 रुपए आपने 18 महीने तक देने हैं। और इसकी सिर्फ इंस्टॉलमेंट की कैलकुलेशन की जाए तो 2,88,000 में यानी कि 2,88,000 रुपीज आपका ये बन जाता है। और वो 1.5 लाख जो आपने शुरू में पे किया था इसको अगर हम इसके साथ ऐड करें तो ये बाइक आपको 4,38,000 रुपए का पड़ने वाला है। तो फ्रेंड्स ये आप पे डिपेंड करता है क्योंकि कैश पर ये बाइक 3,30,000 रुपए का है। पार्ट्स की किसी किस्म की कोई आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा बहुत से लोगों के क्वेश्चन होते हैं कि यार हम रेप्लिका क्यों ले, ओरिजिनल क्यों ना लें। तो यहाँ पर आपको ये चीज भी बता दूं कि रेप्लिका में अगर आप कोई बाइक लेना चाहते हैं तो वो है जोंक्शन
लिफान या लॉन्सन कंपनी की, ये 3 कंपनीज ऐसी हैं जो कि रेप्लिका बाइक बहुत अच्छे बनाती हैं। इन 3 कंपनियों के बाइक अगर आप रेप्लिका ले रहे हो तो इन 3 कंपनियों का होना बीच में जरूरी है। इसके अलावा अगर कोई फोर्थ कंपनी आती है तो उस पर एतबार नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये तीनों कंपनियां जो है बहुत सी पाकिस्तानी कंपनी को बाइक तैयार करके देनी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी है तो कर दीजिए लाइक, दिखा दीजिए अपना प्यार। लास्ट में आपका होस्ट असलान अहमद आपसे इजाजत चाहेगा इस वक्त, साथ के अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।